Hello, welcome to Garage Guru. We are starting with a new section. Now, in this section, we'll be seeing sums based on what? Maxima and minima part again. So, yahan pe, I'll read the next question. That is question number 35. So, question number 35 says, examine for maxima and minima of the function f of x is equal to. So, yahan pe, I'll be writing f of x ka value. What is this value equal to? So, here the question is given. It is 3 root x plus 3 upon root x plus 5. And, it is given that x jo hai is greater than 0 for this condition. Now, we need to find maxima and what? Minimum value of the function. Now, this value is given f of x. Ka. I will say, differentiating this function with respect to kya aega? X. Yahan pe main likhta hu differentiating with respect to kya aega? X. To ye mujhe dega f dash of x. So yahan pe it is 3 root x. To 3 constant hai. Root x standard function hai. Ye ho jayega 3. Root x ka derivative. Ye ho jayega 1 upon 2 root x. 1 upon 2 root x. Phir ye ho jayega plus. Ye ho jayega 3 constant bhar. Derivative of 1 upon root x. So, this derivative direct nahi hota hai. Isliye maine aisa likha. And phi ka derivative ho jayega is what? 0. So, ye ho jayega 3 upon 2 root x plus 3 into d by dx of. Jab root x hota hai, to root x ka matlab hota hai x raised to half. So, ye 1 upon root x hai, matlab ye ho jayega x raised to half. One, मतलब यहां पे आएगा 1 upon x raised to half. So next step में ये value हो जाएगा d by dx of x raised to minus half हो जाएगा. Since ये है 1 upon a raised to m. And 1 upon a raised to m का value होता है a raised to minus m. तो ये समझना जरूरी है. So now we take derivative of this part. तो ये हो जाएगा 3 upon ये तो as it is आ गया. इसका वैल्यू ये हो जाएगा 3 x raised to minus half का डेरिवेटिव मतलब ये हो गया x raised to n कैटेगरी तो ये हो जाएगा n मतलब यहां पे आएगा minus half x raised to minus half minus 1 हो जाएगा सो ये मुझे देगा 3 upon 2 root x plus बट ये माइनस है तो प्लस ऑफ माइनस मैं इसको लिख दूंगा इस माइनस 3 upon 2 एंड ये मुझे देगा x raised to minus half minus 1 मतलब ये हो जाएगा minus 3 upon 2. Now since this is negative अच्छा बट मैं ना यहाँ पे देखता हूँ ये है मेरा f dash of x का value. अभी ये खाली है ना f dash of x है ये f dash of x का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे खाली first order ढूंढना है since मुझे इसके बाद second order भी ढूंढना है since it is question which is related to what maxima and minima. Since ये maxima minima related question है, उसका second order ढूंढना है, इसलिए ये जो term यहाँ पे लिखा है ना negative, उसको मैंने नीचे नहीं लिखा, ठीक है? अगर मेरे को f double dash of x में ऐसा negative आता, तो मैं उसको next step में नीचे लिख देता, because उसके बाद मुझे उसका कोई भी derivative लेना नहीं है. Since ये f dash of x है, इसका derivative लेना, इसलिए मैंने इसको ऊपर ही रखा है. So after this, I will say again differentiating this. With respect to क्या आएगा x तो ये हो जाएगा f double dash of क्या आएगा x this value is equal to मैं ऐसा बोलूँगा 3 upon 2 constant हो जाएगा तो 3 by 2 बाहर आ जाएगा and derivative of ये हो जाएगा 1 upon root x and 1 upon root x को मैं लिख दूँगा as x raised to half अभी यहाँ पे minus 3 by 2 constant है वो बाहर आ गया and derivative of x raised to minus 3 by 2 हो जाएगा. So, इसको मैं लिखूंगा 3 by 2 derivative of x raised to minus half. यह हो जाएगा minus 3 by 2 into यह हो जाएगा minus 3 by 2. X raised to minus 3 by 2 minus 1. Next step में यह हो जाएगा 3 by 2 into minus 1 by 2. X raised to minus half minus 1. क्योंकि यह x raised to n type है. उसका answer हो गया n into x raised to n minus 1. अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस ये 3 into 3 क्या हो जाएगा 9 ये हो जाएगा अपॉन 4
एंड ये वैल्यू मुझे देगा x रेस टू माइनस 3 बाई 2 माइनस 1, मतलब ये हो जाएगा सिंप्लीफाई करके माइनस 5 बाई 2. तो ये वैल्यू जो आएगा ये हो जाएगा माइनस 3 अपॉन 4 x रेस टू माइनस 3 बाई 2 प्लस 9 अपॉन 4 x रेस टू माइनस 5 बाई 2. ठीक है, इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा. मैं क्या करूंगा, पॉजिटिव टर्म को आगे लिखूंगा और नेगेटिव टर्म को पीछे लिखूंगा. तो ये हो जाएगा 9 अपॉन 4 एंड साथ में ये जो नेगेटिव पावर है उसको भी पॉजिटिव पावर के टर्म्स में लिख दूंगा. एंड ये इधर लिखूंगा माइनस 3 अपॉन 4 और ये हो जाएगा x रेस टू 3 बाई 2. ये हो गया मेरा वैल्यू ऑफ f डबल डैश ऑफ x. ठीक है, तो यहाँ पे तीन स्टेप हुए, दैट इज f ऑफ x हो गया, f डैश ऑफ x हो गया, f डबल डैश हो गया. अब नेक्स्ट स्टेप होता है पुट f डैश ऑफ x इज इक्वल टू 0. मतलब यहाँ पे f डैश ऑफ x का ये वैल्यू है, तो ये वैल्यू को मैं इक्वेट करूंगा टू व्हाट, 0. तो मैं देखता हूं यहाँ पे इट इज 3 अपॉन 2 रूट एक्स माइनस 3 अपॉन 2 x रेस टू माइनस 3 बाई 2 इक्वल टू क्या आएगा, 0. तो इसको मैं लिख सकता हूं एज व्हाट, 3 अपॉन 2 रूट एक्स इज इक्वल टू 3 अपॉन 2 x रेस टू माइनस 3 बाई 2. तो ये हो जाएगा 3 बाई 2 रूट एक्स इज इक्वल टू 3 अपॉन 2 x रेस टू 3 बाई 2, ऐसा लिख सकते हैं. नाउ मैं समझ सकता हूं ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल हो जाएगा. तो यहां पे मैं लिख सकता हूं x रेस टू 3 बाई 2 इज इक्वल टू क्या आएगा, रूट एक्स. सो ये वैल्यू जो है वो जाएगा x रेस टू 3 बाई 2 है, उसको मैं लिख सकता हूं x इंटू रूट एक्स इज इक्वल टू क्या लिखूंगा, रूट एक्स. तो ये वैल्यू और ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे कुछ नहीं, मतलब क्या आएगा, साइन से x इज इक्वल टू क्या आएगा, तो ये वैल्यू आ गया. यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो x का वैल्यू क्या आया, 1. तो जैसे ही x का वैल्यू 1 आया, आई विल से पुट x इज इक्वल टू क्या आएगा, 1 इन f डबल डैश ऑफ x. सो यहाँ पे f डबल डैश ऑफ क्या आ जाएगा, 1 इज इक्वल टू. तो जब मैं लिखता हूं f डबल डैश ऑफ x एज 1, ये 1 आया, तो यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा तो 9 अपॉन 4 1 रेस टू क्या आएगा, 5 बाई 2 माइनस ये हो जाएगा 3 अपॉन 4 1 रेस टू क्या आएगा, 3 बाई 2. इसका मतलब होता है ये 9 बाई क्या आएगा, 4 इंटू 1 हो जाएगा माइनस 3 बाई 4 इंटू क्या आएगा, 1. ये हो जाएगा 9 बाई 4 माइनस 3 बाई 4 विच इज इक्वल टू 6 बाई 4 विच इज इक्वल टू क्या आएगा, 3 बाई 2. तो मैं यहाँ पे लिखूंगा since f double dash of x is greater than क्या आएगा, 0, therefore by second order derivative test f of x is minimum at x is equal to क्या आएगा, 1. Now function है minimum आ गया. अब मुझे ये function का minimum value ढूंढना है. तो ये minimum value ढूंढने के लिए मुझे ये value substitute करना होगा कहाँ पे, तो मैं बोलूँगा यहाँ पे f of x में. तो ये f of x के जगह पे अब आ जाएगा f of 1 is equal to, ये हो जाएगा 3 root 1 plus 3 upon root 1 plus 5. ये हो जाएगा 3 इंटू 1 प्लस 3 अपॉन 1 प्लस 5. इसका आंसर हो जाएगा 3 प्लस 3 प्लस क्या आएगा, 5, विच इज इक्वल टू ये हो जाएगा 11. तो ये हो गया f ऑफ 1 का वैल्यू. देयरफॉर मैं लिखूंगा मिनिमम वैल्यू इज इक्वल टू 11 एट x इक्वल टू क्या आएगा, 1. विद दिस क्वेश्चन इज डन, विल मेक अ नोट ऑफ दिस क्वेश्चन. Now, the next question is question number 36. I'll read the question. Question says, find the sides of rectangle with area 25 square centimeters and perimeter is minimum. मतलब यहाँ पे
क्वेश्चन में दिया गया है, फाइंड द साइड्स ऑफ रेक्टेंगल. नाउ व्हेन वी से रेक्टेंगल, मतलब रेक्टेंगल में क्या होता है, तो वी से इट इज लेंथ एंड ब्रेथ होता है. सो यहाँ पे उन लोग ने क्या बोला, फाइंड द साइड्स ऑफ रेक्टेंगल विद एरिया, मतलब उन लोग ने एरिया ऑफ रेक्टेंगल दिया है विच इज 25 स्क्वायर सेंटीमीटर एंड पेरीमीटर इज मिनिमम, पेरीमीटर इज मिनिमम ये बोला है. तो सबसे पहले मैं यहां पे लिखूंगा, लेट द लेंथ ऑफ रेक्टेंगल बी क्या आएगा, एक्स सेंटीमीटर. तो ये आ जाएगा, लेट द लेंथ ऑफ रेक्टेंगल बी व्हाट, एक्स सेंटीमीटर. अब है ना यहां पे उन लोग ने दिया है एरिया ऑफ रेक्टेंगल, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू 25 दिया है. व्हाट इज एरिया ऑफ रेक्टेंगल, तो मैं बोलूंगा लेंथ इनटू क्या बोल सकते हैं, ब्रेथ. लेंथ इनटू ब्रेथ इज इक्वल टू 25 है, जिसमें से ये वैल्यू को हमने कंसीडर किया एज व्हाट, एक्स. तो एक्स इनटू क्या आएगा, ब्रेथ. इधर शॉर्ट में लेंथ को एल लिखा था और ब्रेथ को बी लिखा था, तो यहां पे मैं लिखता हूं एज ब्रेथ इज इक्वल टू क्या आएगा, 25. सो उस हिसाब से ये हो जाएगा ब्रेथ इज इक्वल टू 25 अपॉन एक्स, ये हो जाएगा वैल्यू. सो यहां पे लेंथ है एक्स एंड ब्रेथ जो है वो है 25 अपॉन एक्स. अब क्वेश्चन में दिया गया है कि द पेरीमीटर इज मिनिमम. सो यहां पे सिंस इट इज डीलिंग विथ रेक्टेंगल, तो मैं यहां पे लिखूंगा पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू, तो मैं लिख सकता हूं 2 टाइम्स ऑफ लेंथ प्लस ब्रेथ. तो 2 टाइम्स ऑफ लेंथ मतलब क्या आ जाएगा, तो मैं बोलूंगा एक्स प्लस ब्रेथ मतलब क्या आएगा, 25 अपॉन एक्स. मीनिंग ऑफ दिस इज ये हो जाएगा 2x प्लस 50 अपॉन एक्स एंड ये हो जाएगा पेरीमीटर है, तो इसको डिनोट कर दूंगा बाय व्हाट, पी. एंड ये जो टर्म है दिस इज मिनिमम ऐसा बोला है, तो ये टर्म को अब मैं बोलूंगा दिस इज व्हाट माय एफ ऑफ एक्स का वैल्यू. तो यहां पे मैं लिखूंगा लेट एफ ऑफ एक्स बी इक्वल टू 2x प्लस 50 अपॉन क्या आएगा, x. अब मैं क्या बोलूंगा यहां पे, डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू क्या आएगा, x. ये हो जाएगा f डैश ऑफ x, 2x का डेरिवेटिव, तो 2 कांस्टेंट विद द फंक्शन, तो 2 बाहर, डेरिवेटिव ऑफ x जो हो जाएगा 1 प्लस 50 कांस्टेंट विद द फंक्शन, तो 50 बाहर, डेरिवेटिव ऑफ 1 अपॉन x जो हो जाएगा माइनस 1 बाई एक्स स्क्वायर. इसका आंसर आ जाएगा 2 माइनस 50 अपॉन एक्स स्क्वायर. ये हो गया मेरा वैल्यू ऑफ एफ डैश ऑफ एक्स. नाउ सिंस ये एफ डैश ऑफ एक्स का वैल्यू हो गया, अब इसके बाद मैं बोलूंगा अगेन डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ये हो जाएगा एफ डबल डैश ऑफ एक्स विच इज इक्वल टू, अभी 2 का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, 0 माइनस 50 बाहर चला जाएगा एंड डेरिवेटिव ऑफ 1 अपॉन एक्स स्क्वायर. अभी 1 अपॉन एक्स स्क्वायर का डायरेक्ट डेरिवेटिव नहीं होता है, तो मैं इसको लिखूंगा d बाई डी एक्स ऑफ एक्स रेस टू माइनस 2, क्योंकि ये हो गया 1 अपॉन a रेस टू m जो हो जाएगा a रेस टू माइनस m. एंड ये जो a रेस टू माइनस m हो गया, अभी ये डेरिवेटिव का कौन से फंक्शन जैसा हो गया, तो मैं बोलूंगा एक्स रेस टू n कैटेगरी, ये हो जाएगा माइनस 50 इंटू माइनस 2 एक्स रेस टू माइनस 2 माइनस 1 मतलब ये हो जाएगा माइनस 3, माइनस 50 इंटू माइनस 2 ये हो जाएगा 100 x रेस टू माइनस 3, जिसको मैं लिखूंगा 100 अपॉन x क्यूब. ये हो गया मेरा f डबल डैश ऑफ x का वैल्यू. सिंस इसका डेरिवेटिव नहीं निकालना, इसलिए ये नेगेटिव को पॉजिटिव के टर्म्स में लिख दिया. अब ये पार्ट हो गया, अब इसके बाद मैं बोलूंगा पुट f डैश ऑफ x इज इक्वल टू 0, मतलब ये हो जाएगा 2 माइनस 50 अपॉन x स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आएगा, 0. तो 2 इज इक्वल टू 50 अपॉन क्या आएगा, एक्स स्क्वायर. तो एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 50 अपॉन क्या आएगा, 2. तो एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आएगा, 25. दैट मींस एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा, प्लस माइनस 5. तो एक्स इज इक्वल टू यहां पे आ गया प्लस माइनस 5. अब जब मैं बोलता हूं एक्स इज इक्वल टू प्लस माइनस 5, आई विल से एक्स कैन नॉट बी माइनस 5. क्यों? क्योंकि एक्स जो है वो लेंथ है एंड लेंथ ऑफ रेक्टेंगल कैन नॉट बी व्हाट, नेगेटिव. तो x माइनस 5 नहीं आएगा. तो अब मैं बोलूंगा पुट x इज इक्वल टू 5. अच्छा, इधर एक रीजन लिख देंगे, लेंथ कैन नॉट बी
देखिए टी ये रीजन लिख दिया है। अब मैं बोलूंगा पुट x इज इक्वल टू क्या आएगा फाइव, तो पुट x इज इक्वल टू फाइव इन क्या बोलेंगे f डबल डैश ऑफ x, तो इधर आ जाएगा f डबल डैश ऑफ फाइव व्हाट इज दिस वैल्यू इक्वल टू, मैं बोलूंगा 100 अपॉन 5 का क्यूब, ये हो जाएगा 100 अपॉन 125। मुझे मालूम है ये पॉजिटिव नंबर है ये पॉजिटिव नंबर है, दोनों भी नंबर पॉजिटिव है मतलब ये ग्रेटर देन जीरो है, तो मैं यहां पे लिखूंगा सिंस f डबल डैश ऑफ x इज ग्रेटर देन जीरो देयरफॉर बाय सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट इट इज क्या आएगा, तो मैं बोलूंगा इट इज मिनिमम, इट इज मिनिमम एट x इज इक्वल टू क्या आएगा फाइव। तो अब ये कंडीशन मिनिमम प्रूव हो गया क्योंकि लोगों ने बोला था, बट मुझे ये वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे चाहिए उसका लेंथ एंड व्हाट ब्रेथ, क्योंकि उन लोग ने बोला है फाइंड द साइड्स ऑफ द रेक्टेंगल, जब उन लोग बोलते हैं फाइंड द साइड्स ऑफ द रेक्टेंगल मतलब वो लेंथ और ब्रेथ ढूंढना है, तो इट इज मिनिमम एट x इक्वल टू क्या आएगा फाइव, तो मैं यहां पे लिखूंगा देयरफॉर लेंथ इज इक्वल टू x व्हिच इज इक्वल टू क्या आएगा फाइव, देयरफॉर ब्रेथ इज इक्वल टू, तो ब्रेथ का वैल्यू है 25 अपॉन x which is 25 upon क्या आएगा 5 which is equal to क्या आएगा 5, therefore मैं लिखूंगा the sides of the rectangle are 5 and 5 each so that the perimeter is minimum, okay, with this this question is done, we'll make a note of this question. We'll start with the next question, that is question number 37. I'll read the question. Question says, find the maximum area of rectangle with given perimeter as what? 10 centimeter. So, yahan pe given perimeter is 10 centimeter. Ye bola hai. So, I'll write over here question number 37. Generally, find maximum area of rectangle. Now, again, it is related to what? Rectangle. So, I will say, let the length of the rectangle be, I'll say x centimeter. Since perimeter जो है वो दिया है 10 centimeter, तो length of the rectangle will be what? X centimeter. So यहां पे उसके अलावा उन लोग ने दिया है perimeter of rectangle, this value is given. So I'll say perimeter of rectangle is equal to 2 times of length plus क्या आएगा breadth. तो 2 times of मैं यहाँ पे लिखूंगा x plus b. अब यहाँ पे ये condition लिखा और ये जो है वो है 10. That is perimeter of rectangle 10 दिया है. So यहाँ पे 10 upon 2 is equal to क्या आएगा x plus b. ये हो जाएगा 5 is equal to x plus b. ये हो जाएगा 5 minus x is equal to b. मतलब breadth मैं लिखूंगा therefore breadth of the rectangle is equal to, तो मैं यहां पे लिखूंगा 5 minus x. मेरे पास length आ गया, मेरे पास breadth आ गया. अब question में उन लोग ने बोला है find maximum area of rectangle. Area of rectangle इसको क्या बताना है maximum. So यहां पे इसके बाद मैं लिखूंगा area of rectangle is equal to length into breadth. ये short में लिखा length and breadth. Length को denote किया by what? X.
ब्रेथ मतलब क्या आएगा, तो ये आ जाएगा फाइव माइनस एक्स, तो इसको मैं लिख सकता हूं इज व्हाट फाइव एक्स माइनस क्या आएगा एक्स स्क्वायर, एंड ये जो एरिया है इसको डिनोट किया बाय व्हाट, एंड ये जो पार्ट है इसका मुझे मैक्सिमम वैल्यू ढूंढना है. नाउ सिंस आई नीड टू फाइंड मैक्सिमम वैल्यू ऑफ दिस, इसका मतलब है ये टर्म को मैं बोल सकता हूं अभी क्या, लेट एफ ऑफ एक्स बी इक्वल टू फाइव एक्स माइनस क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर. सो ये हो गया मेरा एफ ऑफ एक्स. अब मैं क्या बोलूंगा, डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू क्या आएगा एक्स, तो ये क्या हो जाएगा एफ डैश ऑफ एक्स, फाइव एक्स का डेरिवेटिव ये हो जाएगा फाइव माइनस ये हो जाएगा टू एक्स, क्योंकि एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होता है. अब मैं इसके बाद क्या बोलूंगा, अगेन डिफरेंशिएटिंग दिस विद रिस्पेक्ट टू क्या आएगा एक्स. सो अगेन डिफरेंशिएटिंग दिस विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इसका मतलब क्या आएगा यहां पे एफ डबल डैश ऑफ एक्स आएगा, बोलूंगा फाइव मतलब कॉन्स्टेंट है तो इसका डेरिवेटिव क्या आएगा जीरो माइनस टू, तो ये आ जाएगा बाहर क्योंकि ये फंक्शन के साथ है, तो डेरिवेटिव ऑफ एक्स जो है वो वन हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा इज व्हाट माइनस टू. सो ये आ गया एफ डबल डैश ऑफ एक्स. अब मैं इसके बाद क्या बोलूंगा, पुट एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू जीरो, तो ये हो जाएगा फाइव माइनस टू एक्स इज इक्वल टू जीरो, तो ये हो जाएगा फाइव इज इक्वल टू टू एक्स, दैट मीन्स फाइव अपॉन टू इज इक्वल टू क्या आएगा एक्स, देयरफॉर एक्स इज इक्वल टू फाइव बाई टू. तो ये वैल्यू आया एक्स इज इक्वल टू फाइव बाई टू. तो अब मैं बोलूंगा पुट एक्स इज इक्वल टू फाइव बाई टू इन एफ डबल डैश ऑफ एक्स, तो ये हो जाएगा एफ डबल डैश ऑफ फाइव अपॉन टू विच इज इक्वल टू माइनस टू. तो यहां पे मैं लिखूंगा सिंस एफ डबल डैश ऑफ एक्स इज लेस देन जीरो, देयरफॉर बाय सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट इट इज क्या आ जाएगा मैक्सिमम. ठीक है, तो इट इज मैक्सिमम एट, मैं क्या बोलूंगा एट एक्स इक्वल टू क्या आएगा फाइव बाई टू. तो अब मुझे मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फंक्शन ढूंढना है, तो यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फंक्शन मतलब कहने से ये फंक्शन यहाँ पे क्या है एरिया है, मुझे मैक्सिमम क्या ढूंढना था क्वेश्चन में दिया गया था फाइंड मैक्सिमम एरिया. सो एरिया मैक्सिमम ढूंढना है मतलब कहने से ये ए जो एरिया वाला पार्ट है दैट इज एफ ऑफ एक्स वाला पार्ट है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एफ ऑफ एक्स लिखूंगा विच इज फाइव एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, मतलब मैं लिखूंगा यहाँ पे एफ ऑफ फाइव बाई टू, तो ये हो जाएगा फाइव इन टू फाइव बाई टू माइनस फाइव बाई टू द होल स्क्वायर. इसका मीनिंग है ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन टू माइनस ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर, आई टेक द एलसीएम इज व्हाट फोर, तो ये इन टू टू हो जाएगा मतलब ये हो जाएगा फिफ्टी माइनस ट्वेंटी फाइव विच इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव बाई फोर, एंड सिंस दिस इज एफ ऑफ पाई बाई टू ये एक्चुअली एरिया एरिया, क्योंकि एफ ऑफ एक्स जो है वो ये वैल्यू है, दिस इज सेम एज माई एरिया ऑफ रेक्टेंगल. सो लास्ट में मैं लिखूंगा देखो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव अपॉन क्या आएगा फोर स्क्वेयर सेंटीमीटर. दिस क्वेश्चन इज डन, विल मेक अ नोट ऑफ दिस क्वेश्चन. Now we'll see few questions for homework. ठीक है, जो भी type हमने पहले cover किए based on those types there are few homework questions which you need to practice. ठीक है, I'll read the first question of that is actually question number 38. ठीक है, homework का first sum मैं बोल रहा हूं. ठीक है, differentiate with respect to x 3x square plus 7x plus 8 is there in one bracket. And in the second bracket, it is 7 raised to x minus 8 into e raised to x. I'll read the question once again. The question is, differentiate with respect to x. In one bracket, it is 3x square plus 7x plus 8. In second bracket, it is 7 raised to x minus 8 into e raised to x.
ठीक है, दिस इज क्वेश्चन नंबर 38. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 39. क्वेश्चन नंबर 39 सेज इफ वाई इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस 5x स्क्वायर प्लस 10x प्लस 25, फाइंड डी स्क्वायर वाई अपॉन डी एक्स स्क्वायर. दिस इज क्वेश्चन नंबर 39. I'll read the question once again. It is if y is equal to x cube plus 5x square plus 10x plus 25, find d square y upon dx square. Jab bola jata hai d square y upon dx square, means we need to find what? Second order derivative of that. Okay, this is question number 39. Now we'll see question number 40. That is next question. Jab hai diya gaya hai, find x for which the function f of x is equal to x cube minus 6x square minus 15x minus 4 is first case increasing and second case is decreasing. Yeh hai question number 40. I'll read the question. Find x for which the function f of x is equal to x cube minus 6x square minus 15x minus 4 is first increasing and second decreasing. Yeh hai question number 40. Now, the next question is question number 41. I'll read the next question, that is 41st question. Examine for maxima and minima of the function f of x is equal to x cube minus 9x square plus 24x plus 17. I'll read the question once again, 41st question. Examine for the maxima and minima of the function f of x is equal to x cube minus 9x square plus 24x plus 17. Next question, that is question number 42. 42nd question says, examine for maxima and minima value of the function f of x is equal to x plus 16 upon x comma x not equal to 0. I'll read the question once again. Examine for maxima and minima of the function f of x is equal to x plus 16 upon x comma x is not equal to 0. Yeh hai 42nd question. And now the next question, that is the last question, that is question number 43. So examine the maximum and minimum for the function f of x is equal to 2 root x plus 2 upon root x comma x is greater than 0. I'll read the question once again. Examine the maximum and minimum for the function f of x is equal to 2 root x plus 2 upon root x comma x is greater than 0. These are few practice problems for you all. You need to solve this question. And with this, we end this session. Thank you.